रोज एक छोटा सा लड़का उस आवारा कुत्ते को खाना खिलाता था। धीरे धीरे दोनों में एक गहरी दोस्ती बन गई। एक रात तेज बारिश हुई। लड़का तो घर के अंदर चला गया, पर कुत्ता बाहर ठंड में अकेला कांप रहा था। तभी उसे दिखा, लड़के का खिलौना पानी में बह रहा है। उसने बिना सोचे ठंडे पानी में छलांग लगा दी। सुबह लड़के ने देखा, उसका खिलौना दरवाजे पर रखा था और उसका प्यारा दोस्त वहीं पड़ा था, भीगा हुआ, थका हुआ। लड़के की आंखों में आंसू आ गए। उसने कुत्ते को गले लगाया और बोला, तू सिर्फ जानवर नहीं, तू मेरा सबसे अच्छा दोस्त है।